दोस्तों 1 to 5 को बनाने से पहले न्यू मोटरसाइकिल देख लें, इसकी आवाज़ सुनने पहले किस तरीके से आ रही है। बनाने से पहले भी आपने बाइक की आवाज़ सुनी थी, आप भी सुन लें आवाज़ है या नहीं। और कहीं से आपको इंजन खुला नज़र आ जाएगा होगा जिस तरीके से हमने इसको बनाया है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में आप दोस्तों को बताऊंगा अगर आपकी मोटरसाइकिल न्यू है, आवाज़ कराए तो क्या करें। क्या मोटरसाइकिल पूरी क्लेम होगी या मोटरसाइकिल बन जाएगा, क्या इसका इंजन खुलेगा। तो बहुत ही आसान सा काम है दोस्तों, आपने परेशान नहीं होना। पहले स्टार्ट करके इसको आवाज़ चेक कराता हूँ। अच्छा दोस्तों, आपने आवाज़ सुन ली, किस तरह इंजन में से आवाज़ आ रही है। आपने परेशान नहीं होना। आपको ये भी बताऊंगा अगर इस तरीके से इंजन से आवाज़ आए, क्या मोटरसाइकिल पूरी ही कंपनी से क्लेम होगी या रिपेयर होगी या ख़र्चा होगा। तो सबसे पहले इसको आपने करना क्या है, बाइक को कहते थे हम पहले बंद। ये देखें, आपने सबसे पहले मैनुअल कवर खोलना है, खोल के इसको टॉप पे लगाना है, यहाँ पे फ्री मैनुअल घूम रहा हो। उसके बाद दोस्तों आपने टैबलेट कवर इसके खोल लेने हैं। खोलने के बाद जो आवाज़ आ रही थी, ये टैबलेट की आवाज़ थी। टैबलेट ढीले थे। टैबलेट क्यों ढीले थे, कंपनी जब भी कोई न्यू मोटरसाइकिल फिटिंग करती है टैबलेट इसके हल्के से ढीले रखती है, क्योंकि इंजन के अंदर सामान न्यू डला होता है, जिस वजह से इंजन के ऊपर बोझ ना बने, इस वजह थोड़ा टैबलेट ढीले रखते हैं। फिर उसके बाद जैसे आप कुछ किलोमीटर चलाते हैं तो फिर हल्की सी आवाज़ करने लगते हैं, तो आप परेशान हो जाते हैं, भाई बाइक क्लेम पूरी होगी क्या होगा। बाइक कभी भी क्लेम आपकी पूरी नहीं होती। जब भी कोई मसला आता है या फिर आपको होंडा शोरूम पे जाके क्लेम बुक दे के अपनी, वो आपको ये एडजस्टमेंट करके देते हैं। अगर किसी चीज़ का ख़र्चा हो, कोई चीज़ रिप्लेसमेंट होती हो, कभी कभी उससे जो बड़ा सामान हो पैसे लेते हैं, नहीं तो वो आप उनको बोल के फ्री भी करा सकते हैं। कभी आप ऐसा करते हैं दोस्तों, इसको ज़्यादा बाइक को चला लेते हैं, जिस वजह से इसके इंजन का ऑयल ख़त्म हो जाता है। आप समझ लेते हैं इसकी न्यू बाइक है, भी इसकी आवाज़ वगैरह नहीं करेगी। भाई नहीं, हमने क्या करना है, कोई चीज़ नहीं करना, लेकिन इसका ऑयल आपने लाजमी चेंज कराना है। पहले इसका ऑयल हुआ था 500 किलोमीटर पे, आप देखें 2049 किलोमीटर चले, अभी तक भी इसका ऑयल चेंज नहीं हुआ। आपने इसका ऑयल भी टाइम पे चेंज कराना है। अगर इसके आप टैबलेट चेक करें तो एक देखें ज़्यादा ढीला है, खचक रहा है, एक हल्का सा मतलब थोड़ा टाइट है, इसको भी एडजस्टमेंट करनी पड़ती है बराबर से। जल्दी से टैबलेट में से टाइट कर लूँ, टाइट करके टैबलेट को लगा के आपको फिर आवाज़ दिखाता हूँ। अच्छा दोस्तों, बनाने के बाद आप बाइक की आवाज़ सुने, बाइक के अंदर आवाज़ है या नहीं। आप ऐसे परेशान ना हुआ करें, थोड़ी बहुत मोटरसाइकिल में काम होते हैं, चाहे न्यू बाइक भी हो। तो आपके सामने इस वीडियो में हल के और बना के दिखाए। वीडियो पसंद है तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना भूलें, और अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखें। हर नमाज के बाद मिलते हैं अगले वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।